लोग सवाल पूछते हैं कि ऐसा कौन सा चीज है कि फटती है तो आवाज नहीं आती है। सिंपल सी लोग कमेंट भी कर देते हैं कि दूध है। भैया गलत बात है, दूध में से भी आवाज आती है। जब दूध फटती है ना तो भगोने से भट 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 आवाज आने लग जाती है। तो दूध में से भी आवाज आती है फटती है तो। एक मैं सवाल बता रही हूँ, ऐसा चीज है जो वो फटती है तो आवाज नहीं आती है। दिल, अगर दिल फटे ना तो आवाज नहीं आती है, खाली सिर्फ आंख से आंसू आती है। तो हमारे बात अच्छा लगे ना तो कमेंट में बताइएगा कि मैं सही बोली हूँ या गलत।